इनका जो ये रवैया है इससे बिल्कुल स्पष्ट है कि 63 सीट वो हारे। उत्तर प्रदेश की जनता ने इनका बुलडोजर को रोका, लेकिन इसके बावजूद वही रवैया लेकर ये पार्लियामेंट में आए। एक परंपरा है कि स्पीकर पोस्ट रूलिंग रेजिम के पास रहेगा और डिप्टी स्पीकर पोस्ट ऑपोजिशन के पास। तो ऑपोजिशन ने, इंडिया प्लेटफॉर्म ने सुझाव दिया, हम आपका समर्थन करेंगे, लेकिन आप गारंटी दीजिए डिप्टी स्पीकर का इस बार होगा, और जो होगा वो ऑपोजिशन का होगा। ये तो सीधी बात है, ये तो हमारा परंपरा है। 2019 में उन्होंने तोड़कर किसी को भी नहीं बनाया। अब वो दोबारा ये बुलडोजर चलाने का प्रयास कर रहे हैं।